सेंसे हमें जिंदा रहने के लिए खाना, पानी और घर में से सबसे ज्यादा क्या जरूरी है? ब्लो जॉब, ऑफ कोर्स। सेंसे ये लो, मैं सबके लिए समोसे बना के लाया हूँ। सांजी मामा बन गया क्या तू? अरे डेंजी तू भी खा। नहीं सेंसे, मैं आज से बाहर का खाना नहीं खाऊंगा, मैं सिर्फ हेल्दी डाइट पर चलूंगा। इनफैक्ट सेंसे, मैं आज से ना सिर्फ दूध ही पीऊंगा, वो भी अल्ट्रा मिल्क का। वो क्यों? हाँ? ये देखो सेंसे, आई वॉन्ट दिस मिल्क, मुझे ये दूध चाहिए। मेरा दूध पिएगा लौड़े?